अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसा कि आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल अत्तैयार दारुल इलाज बागटावाला, आपका मेज़बान हकीम मोहम्मद रफ़ीक बागटावाला सरगोदा पंजाब पाकिस्तान से आपसे मुखातब है। हज़रात गिरामी, आज का जो हमारा मौजू है ये है नज़ला ज़ुकाम और खांसी। मौसम सरमा की मुनासबत के साथ ये बीमारी तकरीबन अक्सर घरों में छोटे बच्चों को, ख़ातीन को, नौजवानों को, बूढ़ों को, यानी सर्दी की वजह से फ्लू और नज़ला ज़ुकाम और इसके साथ साथ सर्दी के साथ बुखार हो जाना और साथ साथ ही जिस्म में थोड़ी थोड़ी दर्दें, यानी थोड़ा थोड़ा जिस्म दर्दें महसूस करता है और आराम व सुकून होने की बजाय साथ साथ जो है वो सर को दर्द भी होता है और नींद भी कम आती है और इसके साथ साथ पेट जो है वो ख़राब रहता है और टेम्परेचर होने के साथ साथ मरीज़ में बेचैनी और मरीज़ जो है वो तकलीफ़ में होता है। तो हज़रात गिरामी, इन सर्दी के मौसम में देसी इलाज एक ऐसा इलाज मुआवजा है जो कि इंतहाई सस्ता और अपने घर से ही चीज़ें उठा के इनको पीस के आसानी के साथ बना के इस्तेमाल करें और एक दिन में या 2 दिन में ही मरीज़ बिल्कुल ठीक हो जाएगा। अक्सर जो ये नज़ला ज़ुकाम होता है ये तो मैदे की खराबी की वजह से, सबसे पहले मैदे में खराबी होती है, इसके बाद जो रिएक्शन होता है वो ज़ुकाम होता है, नज़ला हो जाता है और खांसी शुरू हो जाती है और नाक से पानी बहना शुरू हो जाता है, यानी रतूबात जो हैं वो नाक से बहना शुरू हो जाती हैं, आंखों से पानी आना शुरू हो जाता है। तो अक्सर हज़रात बड़ी तेज़ दवाएं मेडिकल स्टोर से लेकर खाते हैं, तो उसका क्या असर होता है, यानी उसका जो उल्ट असर होता है, रिएक्शन होता है, जो कि नज़ला ज़ुकाम जम जाता है और नज़ला ज़ुकाम जम जाने से अगर वो कानों पर जम गया तो कान बहरे हो जाते हैं, अगर दांतों पे पड़ गया तो दांत जो हैं वो ख़राब हो जाते हैं। आपने सुना होगा कि नज़ला ज़ुकाम अगर सर और दिमाग में जम जाए, रतूबात ना खारिज हों, मुसलसल सर दर्द रहता है और मुसलसल जो है ना सर दर्द रहने की वजह से दिमाग में ज़ुकाम और रेशे की वजह से बाल जो हैं वो बहुत जल्द सफ़ेद हो जाते हैं और आदमी बहुत जल्द बूढ़ा हो जाता है और रतूबात के ज़्यादा और कसरत की होने की वजह से पेशाब जो है वो बहुत ज़्यादा आ जाता है, मिसाना कमज़ोर हो जाता है, मर्दाना कमज़ोरी बहुत ज़्यादा हो जाती है। और इसको रोकने के लिए आसान और सस्ता नुस्खा है, इसका सुन लें अच्छी तरह कि लौंग 1 तोला, दारचीनी 3 तोला, जलवत्री 2 तोला, इसको अच्छी तरह बारीक कर लें, पीस लें और 1 माशा से 2 माशा सुबह दोपहर शाम हमरा कावा जो होगा वो लौंग 3 दाने, दारचीनी 2 माशे, इसको अच्छी तरह पका के इसमें चीनी डाल के सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह पुराने से पुराना ज़ुकाम, नज़ला और रेशा, सर दर्द, पेट की खराबी, पेशाब की ज़्यादती, जिस्मानी दर्दें और नींद की कमी
और जिस्म में बेचैनी, और इसमें जिगर और मैदा अपना काम शुरू कर देगा और बहुत ही कामयाब नुस्खा है।